हेलो दोस्तों, आप लोगों ने भिंडी बहुत तरीके से बनाकर खाई है, लेकिन अगर भिंडी को सिंपल तरीके से खाना हो तो आप कैसे खाओगे? हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ उसी भिंडी को एकदम सिंपल तरीके से। सबसे पहले भिंडी को मैंने छोटे छोटे एकदम टुकड़ों में काट लिया है। फिर कढ़ाई में दिया है मस्टर्ड ऑयल, उसमें दिया है प्याज, हरी मिर्च। उसको थोड़ा सा भूनने के बाद मैंने दिया है भिंडी को। भिंडी में नमक हल्दी मिलाकर उसे भी थोड़ा सा फ्राई कर लिया। जब भिंडी अच्छे से पक गया हो तब मैं उसमें दूंगी एक अंडा। अंडा देने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है और ये सिंपल भी बहुत अच्छा लगता है। तो एक बार इसे घर में ज़रूर बनाकर ट्राई करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।